ਉਹਦਾ ਜਿਸਨੇ ਆਪਣਾ ਰਸੂਲ ਭੇਜਿਆ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਯਤਲੂ ਅਲੈਹਿਮ ਆਯਾਤਿਹੀ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਦੀਆਂ ਆਇਤਾਂ ਦੀ ਤਲਾਵਤ ਕਰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਸਾਦਤ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੇ ਨਬੀ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ ਵਾਯੂ ਜ਼ਕੀਹਿਮ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ਕੀਆ ਵੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਨਾਹਾਂ ਤੋਂ ਬਚਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤਜ਼ਕੀਆ ਹੋ ਵਾਈ ਵਲ ਮੁਹੰਮਦ ਕਿਤਾਬ ਵਲ ਹਿਕਮਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਤਾਬ ਹਿਕਮਤ ਸੁਨਨਾ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਵੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਵਾਇਨ ਕਾਰ ਮਿਲ ਕਬਲੋ ਲਫੀ ਜ਼ਲਾਲਿਮ ਮੁਬੀਨ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਮੁਕਰਮ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਲੋਕ ਖੁੱਲਮ ਖੁੱਲੀ ਗੁਮਰਾਹੀ ਵਿੱਚ ਸਨ ਦੁਆ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਮਿਲਦਾ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਕੁਛ ਅਰਸਾ ਮੱਕਾ ਮੁਕਰਮਾ ਅੰਦਰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਆ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਇਸਲਾਹ ਫਰਮਾਈ ਫਿਰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ ਹਿਜਰਤ ਕਰ ਗਏ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਮਦੀਨਾ ਮੁਨੱਵਰਾ ਇਹ ਹੀ ਤਾਲੀਮ ਇਹ ਹੀ ਸੁਨਤ ਇਹ ਹੀ ਤਜ਼ਕੀਆ ਕੁਰਾਨ ਵਾ ਸੁਨਤ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਆਪਣੀ ਇਹ 23 ਸਾਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਰੱਬ ਦਾ ਸਾਰਾ ਹੀ ਦੀਨ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲਮ ਦੀ ਹਦੀਸ ਮੁਬਾਰਕ ਸਾਰਾ ਦੀਨ ਇਹਨਾਂ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਮੁਕੰਮਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਕੁਰਾਨ ਹੋਵੇ ਇੱਕ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਬਾਕੀ ਤੇ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਬਾਕੀਆਂ ਅਸਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਇਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਦੁਨਿਆਵੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਔਰ ਉਖਰਵੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਵਕਤ ਵਿੱਚ ਆਪ ਦੀਆਂ ਬੀਵੀਆਂ ਆਪ ਕੋਲੋਂ ਕੁਰਾਨ ਅਤੇ ਹਦੀਸ ਸੁਣਦੀਆਂ ਮਦਰਸੇ ਵੱਲ ਬੈਠ ਰੱਬ ਦੇ ਦੀਨ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਹੋ ਰਹੀ ਜੋ ਜੋ ਆਪਨੇ ਆਪਣੇ ਸਿਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਸਿਆਪਾਂ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਜੋ ਇਨਫਰਾਦੀ ਘਰ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਆਪਨੇ ਅਮਲ ਕੀਤਾ ਉਹ ਘਰ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਬਿਆਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹਦੀਸ ਵੀ ਬਿਆਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਘਰ ਦੀ ਇਨਫਰਾਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੀਆਂ ਬੀਵੀ ਵਾਲੇ ਮਸਾਇਲ ਜਿਹਨੂੰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਵੀ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਲੇਕਿਨ ਉਮਮਾਹਾਤੁਲ ਮੂਮਿਨੀਨ ਨੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਇਹ ਇਨਫਰਾਦੀ ਇਜ਼ਵਾਜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵੀ ਮਸਾਇਲ ਬਿਆਨ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਬਿਆਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਆਪ ਦੀ ਹਦੀਸ ਵੀ ਬਿਆਨ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਕਿਵੇਂ ਬੈਠਦੇ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਲੇਟਦੇ ਨੇ ਬੀਵੀ ਦਾ ਕਲਾਮ ਕਿਵੇਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਦੀਗਰ ਮਾਮਲਾ ਕੀ ਨੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਬਾਤ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਦੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਦੀਨ ਬਣਾ ਦਿੱਤੀ ਐਸਾ ਇਨਸਾਨ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى میرا نبی مکرم معظم جو بھی بات کرتا ہے جو زبان تو بات نکالتا ہے غصے وچ کرے خوشی وچ کرے رون لگیا کرے ہس کے کرے بیٹھیا کرے چلدیا کرے غصے دی بات ਲੜਾਈ ਦੇ ਮੌਕਿਆਂ ਉੱਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਮੁਬਾਰਕ ਤੋਂ ਗੱਲ ਸੱਚੀ ਤੇ ਸਹੀ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ ਐਸਾ ਪੈਗੰਬਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸੀਰਤ ਬੜੀ ਆਲਾ ਤੇ ਅਰਫਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਬਣਾ ਦਿੱਤੀ ਗਲਤੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਵਹੀ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਵਹੀ ਹਦੀਸ ਵੀ ਵਹੀ ਸਿਆਪਾ ਨੇ ਆਪ ਕੋਲੋਂ ਦੀਨ ਸਿੱਖਿਆ ਦੀਨ ਸਿੱਖਣ ਵਿੱਚ نبی کریم علیہ السلام والسلام دے صحابہ انہوں نے آپ دے متعلق جو بیان کیتا کتاباں اندر بھی نوٹ کیتا ہے آپ دے صحابہ نے 50 کتاباں لکھیاں 50 صحیفے لکھے حدیث شروع وچ لکھی گئی شروع شروع وچ آپ نے روکیا کہ کدھر قرآن نال رل ملنا جائے نہ لکھو بعد وچ اللہ نے کھلم کھلی اجازت دے دیتی ਜਦੋਂ ਤੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਅਮਰ ਬਿਨ ਆਸ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਕਦੀ ਗੁੱਸੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਕਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਲਿਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਥੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲ ਦੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਲਿਖਿਆ
फरमान लगे ना कसम अल्लाह पाक दी जो भी मेरी जबान तो गल निकल दिए सच्ची ते बरहक होती है वो वही होती है लिखा कई हजार की सौन है लिखा सही फे मौजूद सहाबा तो बाद ताबेईन आ गए उन्होंने सिर्फ 2500 नालों भी ज्यादा बनता है लिखते गए शागिर तैयार होते रब का दीन वादा करता उन्होंने विचों सहाबा विचों तकरीबन 1.5 लाख सहाबा सन नबी करीम अलैहि सलाम जिन्हों विचों 1588 सहाबा दियां हदीसां होंदियां ने ते कई कई हदीसां बढ़िया हदीसां अपने कोलों नहीं किसी दी सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला ने 5374 या 75 हदीसां बयान कीतियां किन्नी को खिदमत दी सी हो अल्लाह पाक दे पैगंबर दा दीन महफूज हो गया सही हदीसां उन्होंने लिखी अज भी किताबां दा मौजूद फिर अब्दुल्ला बिन उमर आ गए 2630 हदीसां उन्होंने लिखी सहाबा की खिदमत एक अल्लाह के नबी की एक हदीस भी होगा बयान करनी चाहिए हो सकता है इस हदीस की बरकत ना अल्लाह बंदे को जन्नत ही दे दे तू मेरे नबी की गल अगां पहुंचाइए नजर अल्लाह इमरान अल्लाह उस बंदे को तरह तादा रखे जिसने मेरी एक बात भी सुनी अगां तक पहुंचा दीती हो सकता अगला बंदा ये भी ज्यादा खिदमत करने वाला हो जाए खिदमत वाकया तो सहाबा ने आप दिया हदीसा लोगों तक बयान तो फरमाया अंस दिन मालक आए 2286 हदीसा देते एना भी सहाबा ने खिदमत की थी है नबी करीम अलैहि सलाम जड़ा बंदा दीन की खिदमत करे अल्लाह ताला दे हां बड़ा प्यारा ते बड़ा महबूब हो जाता है इस तो बाद ताबईन आ गए सिलसिला चलता गया सैयदना उमर बिन अब्दुल अजीज आ गए उन्होंने सरकारी तौर पर मेरे हजर की ड्यूटी ला दी थी अल्लाह के नबी दी दी जमा कर उन्होंने भी जमा की सिलसिला चलता चलता पहुंच जाए इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के कोल अल्लाह करोड़ा उन्हों ते अपनी रहमत दा नज़ूल फरमाए जिन्हां दी किताब दी आखिर दी साहज आप हजरात माशाल्लाह दरस सुन वास्ते करीब तो दूर तो बहुत दूर तो तशरीफ ले आए अल्लाह तुहाडा आउणा जाना इस हदीस दी मोहब्बत दी बिना उते कबूल और मंजूर फरमा दे और रज़िए जनाब 184 हिजरी में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए बुखारा शहर जुमे आदे दिन दुनिया उत्ते वजूद आ गया 184 हिजरी में बुखारा शहर आपकी वालदा मुहतरमा ने आप मदरसे दाखिल करा दिया दाखिल हो गए इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जिन्हों का नाम है मुहम्मद बाप का नाम है इस्माइल और दादे साहब का नाम है इब्राहिम अबू मुगीरा बिन मरदिस बाप इंज करके सिलसिला उलमा ने बयान मदरसे दाखिल हो गए कुरान मजीद मुकम्मल हिफ्ज कर लिया 8-9 साल की उम्र बड़ी खिदमत है भाई उन भी माशाल्लाह लोग बड़े बड़े कुरान मजीद अपने बच्चों को तालीम दी ये सिलसिला हिफ्ज़ाला इंशाअल्लाह क्याम तक चलता रब के दीन नु कोई नहीं बंदा मिटा सकता ये कुरान जी सीने में महफूज है बच्चा जवान पढ़े बच्चिया लोगों ने कोशिश की थी मुसलमानों ने दीन कुरान खत्म कर दी है बड़ी कोशिश की थी गई कुरान जी के नुस्खे मदरसा में लह के उन्होंने अग ला के साड़ दिता गया पानी में गर्क कर दिया और किसी ने समझाया मदरसे के तालिबे इल्मों ते वेखो उन्होंने सीने में कुरान ये नहीं खत्म हो सकता ये कोई संसार या खत्म हो अल्लाह वहदहु ला शरीक बड़ी हिम्मत दी कुरान जी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने हिफ्ज़ कर लिया
कहते ने मैं हिफज कर लिया, मेरे दिल में शौक पैदा होया, मैं नबी करीम ने इस्लाम दियां हदीसां भी याद करा, क्योंकि शौक होना चाहिए था। कुरान जी दे हिफज़ है, अल्लाह के नबी का फरमान भी घट नहीं, वह भी वही है, वह भी वही, वही जली है, वही कफी, ओदी तलावत होती है नमाजों में भी अगे पीछे भी, लेकिन हदीस अल्लाह के नबी का फरमान जिक्र किया है। कहते ने मैंने फिर अपने शहर के उलमा के कोलों हिफज करना शुरू किया हदीस। मेरे एक उस्ताद साहब सन दाखली रहमहुल्लाह ताला, ये मेरे उस्ताद साहब हैं, उन्होंने को मैं हदीस सुनता हूं दस। एक दिन दरस दे रहा हदीस का, उन्होंने हदीस बयान करने तो पहले एक सनद पढ़ी, सुफयान हत्ता सना सुफयान अन अबी ज़ुबैर अन इब्राहिम, इन्हीं को पढ़ी तो मैं क्या उस्ताद जी की गल सुन लो, तुहाडी सनद च गलती है। अल्लाह अल्लाह, उस्ताद के सामने शगिर्द कोई गल करे उस्ताद को कौड़ लगती है कि बच्चा शगिर्द होकर मेरी उन्हीं गलती करता फिरता, इतनी देर हो गई है मैनू हदीस पढ़ाने अज तक किसी यहोजा नुकता नहीं करी, मेरी गलती नहीं किसी कटी, मैनू चिड़किया उस्ताद ने बुखारी गलत बोलना, तू तेनू मुहता पता है मैं तेरा उस्ताद हूं, मैं कितने गलती की थी है? मैं सही पढ़िया सुफयान अन अबी ज़ुबैर अन इब्राहीम। उस्ताद ने मोहतरम तालिब इल्म सन्ना बड़ी इज्जत की थी अपने उस्ताद साहब की जी, जरा असर उसका ना थोड़े घर में जरा ओदे वाल नजर से फेर लो, शायद उसे निकल के ना लिखा हो जिमें तुसा पढ़िया, फारग हो गए जाके देखा गल उमी सी जिमें इमाम बुखारी ने कही। उस्ताद उस्ताद होते कह लगे वापस आके लड़के दोबारा बयान कर, मैं जी सही तेजे हत्ता सना सुफयान अन ज़ुबैर अबू ज़ुबैर नहीं बोलना अन ज़ुबैर इब्ने अली इब्ने इब्राहिम, ये सही सनद है अल्लाह के नबी का फरमान बयान करना किसी ने हो सही सनद बयान ताकि इल्जाम ना लगता है झूठ का गलती का, ये दीन है सच्चा, ये गलती नहीं करनी चाहिए, सही सनद बयान करनी चाहिए, क्योंकि बाद अल्लाह के नबी का फरमान आ गया, आप भी सच्चे कुरान भी सच्चा हदीस भी सच्ची इमाम बुखारी ने समझा बयान कितिया ने यह भी सच्चिया, ऐसी सोहनी किताब लिखी, यहोजी किताब दुनिया उत्ते दूजी है ही नहीं, कुरान मजीद तो बाद दर्जा इस किताब का है, असहल कुतुब किताब इल्ला है सही और बुखारी है सब नो ज्यादा सही किताब, अल्लाह तआला की किताब कुरान मजीद तो बाद ये बुखारी है, अल्लाह पढ़न दी और अमल दी भी तौफीक दे, कह लगे लड़के तेरी गल से मेरे असल नुस्खे से भी यही लिखा हुआ है, मैनू बयान कर लगे गलती लग गई, मैं अबू ज़ुबैर रखा गल सही नहीं, अबू ज़ुबैर ने सुने को नहीं इब्राहिम को तो पता नहीं कौन है, ये हो शावे सुन वाला कल्ला ही ज़ुबैर अबू ज़ुबैर कुनियत असल नाम च फर्क करके इमाम बुखारी ने समझा उस्ताद की गलती कर शुरू, क्योंकि नबी ने सलाम का फरमान गलत समझ सही नहीं है। किसी ने सवाल किया ए बुखारी थोड़ी तो उस्ताद उम्र किन्नी हो, किसी जो उस्ताद की गलती कटी कह लगे 11 साल सी, 11 साल इस उम्र कोई गलतियां करता है ना कोई हदीसा याद करता, बहुत बड़ा हाफ लाला पाक इन्होंने उस्ताद इब्ने मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह बयान करते ने
मैंने 60 साल कोशिश की थी कि बुखारी वर्गा को बंदा दूजा लग जाए, मैंने नजर नहीं कोई पाया। थोड़ा आसान ना, इन्हें वर्गा कोई हाफिज, ना कोई मुज्तहिद, ना कोई फकीह, ना कोई मुहद्दिस। इस इमाम बुखारी वर्गा दूजा बंदा दुनिया में मुसलमान पेश ही नहीं कर सकते। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बुखारा के सारे उस सदा को हदीसा जमा कितिया, फिर सफर किया, मक्का मुकरमा आ गए, हज किया, कई हज किते, हर साल मुमन आ जाते मदीना मरवा के उस्ताद को इलम सीख्या, कभी बसरा, कभी कूफा, कभी हराब, कभी जजीरा, कभी जवान, कभी बसरे कूफे शहर में चल चल के रब का दीन सीख, घर बैठ के नहीं समाज में लिख लिया। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह बचपन की उम्र ही सी, हाली शहर बुखारा में ही सन, उत्थे इब्ने मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह बयान करते ने, मैं अपने उस्ताद साहब को गया, मैनु कह लगे जरा पहला आऊंगा ना, मैं तेरे एक लड़का वखाना सी छोटी उम्र वाला जिन्हों 70,000 हदीसा याद है। मैं हैरान हो गया, वो लड़का हो गया इन हदीसा याद कर गया। बाद चलद्या फिरद्या मेरी मुलाकात इमाम बुखारी नाल हो गई। मैं आख्या जी मैनू पता चलिया तुम 70,000 हदीसा याद ने, कह लगे हाँ शाकी कोई नहीं, निरिया 70,000 हदीसा नहीं, उन्होंने रावे भी याद ने, एक हदीस का रावी याद है, किन्ने किन्ने बयान किया है, किथे फायदा होया, किथे उसकी वफात हुई, उसके उस्ताद केड़े केड़े ने। मैं एक एक रावी की छान फटक करके अपनी किताब हफ्ते में जमा किया है। एवें गुफ्तगू चलद्या चलद्या उन्होंने अपने साथियों नाल होगी, साथियों ने एक हदीस बयान की बड़े शौक के लोग नाल। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह कहन लगे मैं इन्हू कोई नहीं जानता, ये कितों तुसीं बयान कर रहे हो। कहन लगे साथी उस्ताद कहंदे ने बुखारी नूं बड़ियां हदीसां आउंदियां ने, तू कहना मैनूं पता ही कोई नहीं, इन्हां दी हदीस कोई नहीं। जाके उस्ताद साहब ने दस्या जी तुसीं अपने शागिर्द दे मतलब कहंदे सो उन्हूं बड़ियां हदीसां आउंदियां, आए तो किसा पढ़ी उन्होंने मैं पता ही भूलिएगा। इमाम साहब फरमान लगे जिस हदीस के बारे बुखारी कह दें मैं पता कोई नहीं, वह हदीस ही दुनिया से कोई नहीं, उन्हें गल सची हदीस ही कोई नहीं। इन्ना मजबूत हाफजा उन्होंने उस्ताद मोहम्मद सलाम कहते मैं सफर से चलना कह गया, मेरी किताब देख लिया जिन गलतियां हैं तो कट दी। एक उस्ताद को अपने शिकर दे जो मेरी मजलिस से इमाम बुखारी आ जाए मैं हैरान हो जाना, इन्हें मेरिया गलतियां कट देनिया, उम्र आ भी छोटी जी। इन्ना मजबूत हाफजा अल्लाह पाक ने आया सब गलतियां को नहीं समझ। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह बगदाद शहर च गए, कई बार जाते सन माशाल्लाह मजलिस ही मिला लग जाती हदीसा लिखवा लेंगे, बड़ा शोरा हो गया इमाम बुखारी का कि इमाम बुखारी हदीसा बड़ी बयान करते हैं, गलती कोई नहीं लगती, अलग तो लैके ये तो गलती कोई नहीं है। इन्ना मजबूत हफ्ता है, ये कोई अल्लाह दी निशानियां विचों कोई अजीब निशानी है आया कोई मिना आया। कभी उम्र के दौर उस वक्त वह होंगे हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जिवें सहाबा विच सन इवें इमाम बुखारी अज के दौर विच बड़ा मर्तबा है, बड़े मुहक्क ते तहकीक से गलतियां कट जाती। किसी ने कहा इमाम बुखारी तुसी कोई गलती तो नहीं करते, कह लगे मैं गलती की करनी है, एक बंदे ने मैनू हदीसा सुनाइया 10,000, उस मैं कोई गलती नजर आई मैं 10,000 हदीसा छड़ दित्तियां, मैं हजे हदीसा रखना जो मेरे को पढ़ेगा सही हदीसा पढ़ेगा, ये गलती कोई नहीं हुई। एक होर बंदे दी 10,000 हदीसा उस नजर सी गलती नजर आ रही सी मैं वो भी छड़ छड़ा,
मेरी किताब में जो गलती हुई है ये सही किताब है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह पाक दे पैगंबर दी इसमें जमा कर दे चले गए बगदाद शहर। लोगों ने आख्या इमाम बुखारी का इम्तिहान ते नहीं यवराज इहदा हाफिज़ा किन्ना कु है। बड़ी शोहरत है इमाम बुखारी दे हाफिज़े दी, इहनू गलती कौन नहीं आउंदी। जिते जिते कोई रावी एक दो तीन चार पांच छे सात अठ नौ बयान होंगे इमाम बुखारी नूं कदी गलती कोई नहीं लगती। बाद ऐसा सलाफियात ने इमाम बुखारी और नबी करीम सलम दरम्यान सिर्फ तीन रवान बड़ी आला बड़ा फख्र होंदा सी मुहद्दिसीन नूं कि नबी अलैहि सलाम तक पहुंचने तक रावी तुहानूं घट ही लभ जांदे चाहुंदे। बाई हदीसां बुखारी च आईयां ने इमाम बुखारी और नबी अलैहि सलाम तक दरम्यान तीन रावी किधरे चार आ जाए किधरे नौ तक भी आ जाए पांच भी आ जाए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह पहुंच गए बगदाद शहर च बड़े बड़े मुहद्दस आला किस्म के मुहक्क किस्म के आ गए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के दस तालिब इलम तैयार किए हर एक को दस दस हदीसा दितिया इमाम बुखारी पढ़ के सुनाओ। एक आया जी मेरे को दस हदीसा ने सुन लो सुना एक तो लैके दस तक हदीसा सुना दिखा सनद हो हदीस हो। इमाम बुखारी कह लगे ला रिफो मैनू तो यह पता ही कोई मैं नहीं जानना तेरिया हदीसा गलत बयान करना मैं नहीं जानना। फिर दूजा आया उन्हें भी दस हदीसा पढ़िया उन्होंने संदा से मतन जो कुछ ऐसा सारे बदल छे कह लगे ला रेखो मैं नहीं जानता इन्होंने दसा दी सू भी। तीसरा आ गया चौथा आ गया दस रावी आ गए हर एक ने दस दस हदीसा पढ़िया कुल सौ हो गई सारे ने हदीसा का जो बदन सी और जो सरल सी सारी की सारी उल्ट पुलट कर लोग कह लगे अरे शोहरत सी बड़ी तीन बड़ा कुछ आता है ये कुछ मुहक्किक उलमा जान गए कि इमाम बुखारी ने गल केड़ी की थी ये जानते ने लेकिन इन्हां दी संधि जानते गलत ने। आप कह लगे वो पहले बंदे आ उन्हां मेरी गल सुन तू दस हदीसा पढ़िया ने एन करके पढ़िया नहीं जी इसे तरह ही पढ़िया ने दस हदीसा कह लगे तेरिया दस हदीसा की सनद पहली दी आ सही है दूजी दी आई तीजी दी आई दस दी सारी संदा मेरे को सुन मैं तेरू सही सुना सकता। फिर दूजे नू बुलाया हाँ बी तू आदिया पढ़िया उन्होंने सुनाइया तू आ मैनू सुनाइया जी मैं ही सुनाइया तेरिया दसा दिशा दी संत मेरे को कली कली हदीस की संत सुन कली कली हदीस की संत सही करके सुना कह लगे आ ही सही। फिर तीजे बंदे दियाँ चौथे दियाँ पंजे दियाँ छेवें दियाँ दसें बंदे दियाँ दसा दिशा पहला उन्होंने बयान कीतियाँ सुनाइया फिर अपने को सही समझ बयान करके सुना दी। लोग हैरान हो गए बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इन्ना मजबूत कवि गलती कोई नहीं हदीसें बड़ी सफर के दौरान अपनी जात को महफूज किया है कि अल्लाह के नबी की हदीस लोग मेरे सुनो सुनते हैं किधरे गलती ना लग जाए लोग मेरे उत्ते तोहमतां लाएंगे गलती दियां। सफर कर रहे सन दरिया में चले गए कश्ती च बैठे हुए एक यार बन गया यार भी अल्लाह करे चंगे होने चाहिए कोई सफर का यार हो तो पता लग जाता किवें दा मेरा सफर का साथी वाह पिया यार आ पिया पता चलता है। इमाम बुखारी भी बड़े नेड़े नेड़े हो गए तो इमाम बुखारी अब्दुल्लाह कह लगे मेरे को ना एक हज़ार अशरफी दिनार सुन लिया एक हज़ार अशरफ सफर से जा रहे सन हदीसा लैन जा रहे सन सफर के अखराजात बड़े होंगे ने रात का वक्त गुजर गया सवेरे उठे वो जिन्हें गल सुनी सी ना कह लगा लोगो मैं मारिया गया मेरी हज़ार अशरफियाँ किसने चोरी में हजार इसमें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह घरों लेके आए
बाप की जायदाद बड़ी नेक जायदाद अच्छी जायदाद। वो कह लगा किसे चोरी कर ले मैंने मुझे लभ के दो। मां बखरत लगाए हजार सन थी मेरे को सन मैं ही इन्हू दसिया सन। चुप करके नजर लोगों की ना पई समुद्र दरिया के बिच रख दिया। चल लोगों की तलाशी शुरू हो गई निकलिया कोई भी ना। लोग मलामत की एवं लोगों के इल्जाम लाना झूठा जो इंसान बाहर निकल गए अलहदा होके कह लगे बुखारी तू कहता सर मेरे को एक हजार अशर दिए दिनार सोने का वो कितने गया है लभ्या कोई नहीं। कह लगे मैं समुद्र के बिच सुट दिता से इना नुकसान कर गया तू हम तो कोई पैसे पिछे बंदे मर जाते हैं ना हजार सुरफियां जिन्हें दीन महफूज करना हो लोगों दिया गल नहीं देखना इना नुकसान। कह लगे तेन पता नहीं मैं अल्लाह के नबी दियां हदीसां जमा करना ते लिखना पढ़ना ते पढ़ाना मैं लोगों के विच नेक बनया होया मैं अल्लाह पाक के पैगंबर दियां हदीसां बयान करना अगर मेरे को अशरफियां निकल आउंदियां भावे लोगों ने मैनूं सचेया कि नहीं पर मेरे ते कुछ ना कुछ इल्जाम जरूर लग जाना मैं ते अपनी जात बचाई कि अल्लाह के नबी दियां हदीसां लोगों नूं मैं सुना रहा लोग मेरे उत्ते गलत इल्जाम ना ला दे नुकसान कर गया। अल्लाह दे नबी दी हदीस नूं याद करना चाहिए है पढ़ना पढ़ना चाहिए है इहदे विच खैर ते बरकत है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने 6 लाख हदीसा विचों इहदे विच हदीसा जमा कीतियां कोई 4000 या कमोबेश इहदे विच हदीसा ने 100 ते किताबां ने है किताब उल ईमान है किताब सलात है किताब ज़कात है किताब इल्म है और दीगर और आखिर ते किताब तौहीद बयान किया है 4000 के करीब ते बाब बयान कर सके। जदों हदीसा लिख दे बाब लिख दे गुसल कर दे दो रकात नमाज पढ़ दे जदों तसल्ली हो जाती फिर अपनी किताब जमा कर दे। इन्ना पकीजा इंसान कितों लगेगा ये वर्गा बंदा नहीं लगना यह बन गया सैयद उल मुहद्दिसीन यह बन गया इमाम दुनिया फिर हदीस इन्हों का रईस उल मुहद्दिसीन बड़े बड़े आला किस्म के आला काम अफ़क़हुन्नास लोगों में फकीह बन गए समझदार बन गए 90,000 तालिब इल्मां नूं हदीस पढ़ा दिती थोड़ा बेहतर साढ़े को माशाला हूँ है कि दो तरह ही ने ना कभी 5, 6, 7, 8 भी हो जाते हैं कमों बेस होते रहते हैं वे वे मनारे 30-30, 35-35, 40-40 बच्चे भी कुरान पढ़ते हदीस पढ़ते हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह का मुकाबला कोई भी नहीं कर सकता है। 90,000 ने इमाम बुखारी को इस अलावा और भी तो कोई सबक लै होंगे ना 90,000 लाख के करीब करीब उन्होंने शगिर्द और क्यामत वाले दिन सारे अलहमदुलिल्लाह गवाही देंगे कि इमाम बुखारी बरहक नेक आदमी सी मुहद्दिस सी इन्हें सानू पढ़ाया है ये साडा शगिर्द है ये किताब सिफारिश करेगी इमाम बुखारी का बड़ा ही अल्लाह आला मकाम। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ये मामूली जी सीरत मैं बयान की थी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की सीरत बड़ी है किताबा दी किताबा भरिया हुई ने इमाम बुखारी की सीरत नहीं सी मुकदी इनिया आला किस्म दी सिफतां इमाम बुखारी में अल्लाह पाक ने रखी हुई है। तहज्जुद गज़ा रात में कई कई दफा उठ के दिया जलांदे हदीसा लिखते फिर थक जाते फिर लिखते अरसे गुजर गया कह मैं अपने अल्लाह दरम्यान हुज्जत बना दिता है क्या मतलब दिन अल्लाह मैं कामयाब करेगा मैं एक कहना कि मैं अज तक किसी की गीबत भी नहीं कोई बचा गीबत घर कीमत मजलसे कीमत दुकाना से कीमत मस्जिद कीमत चुगलियां हर किस्म की गलती को साथ पाई जाती है।
इमाम बुखारी रहमतुल्लाह फरमाते ने मा गिबतु अहदन मुज़अलितु अन्ना गिबत हराम। जदों मैं इलम होगा कि गिबत चुगली किसे दी करनी हराम है, मैं कह दी गिबत कीती को नहीं ते ना मेरे को अल्लाह सवाल करेगा। इतनी सोनी सीरत उन्हें एक किताब लिखी है जेड़ी हर मदरसे अंदर पढ़ाई जाती है। फारग ओद कोई होना है जो इन कोई पढ़े, भावें कोई दियोबंदियां मदरसे जा रहा है, भावें कोई बरेलवी के मदरसे में, भावें कोई अहले हदीसां के मदरसे में, जब तक सही बुखारी ना पढ़े उन्हें सनद नहीं मिलती। एक इतनी शानदार किताब शुरू में किताब लिखी ओदे विच वही का बाब जिक्र किया। एहो जी निस्बत किसी और किताब नहीं, बाबुल वही है। लोगो जो मैं किताब लिख रहा एदे विच गल्लां वही दे मुताबिक होन गईयां, भावे कुरान मजीद होवे ते भावे अल्लाह दे नबी दा फरमान होवे, ओ भी वही है, ए भी वही है। गलती कोई नहीं इस किताब विच, इतनी अजीम शान किताब। फिर अगे नीयत का बाप बनया, लोगो अपनी नीयतां नेकी दे मामले साफ रख्या करो। मैं भी किताब लिखी है मेरी नीयत दे वे कि मेरा अल्लाह मेरे ते राजी हो जाए, अल्लाह मेरी मदद करे। लोगों वास्ते नहीं, सारे काम मैं अल्लाह की रज़ा वास्ते कर रहा। जे किताब मैं लिखन लगा तो सब तो पहला मैं अपनी नीयत सही की थी, नीयत सही होनी चाहिए। फिर बाकी मसायल ईमान के बारे में, इलम के बारे में, किताब दुहा के बारे में, नमाज के बारे में, सलात के बारे में किताब की सोनी आला तरतीब लिख दी। इतनी शानदार किताब लिखते लिखते अखीर से जाके किताब तौहीद जिक्र करता है। किताब तौहीद, तौहीद शुरू तो लैके आखिर तक बंदे का अकीदा अल्लाह के बारे में होना चाहिए कि अल्लाह एक, अल्लाह इबादत दे लाए, अल्लाह देख लाए, अल्लाह सुन लाए, अल्लाह हंस लाए जिमें उसकी शान दे लाए, अल्लाह गुस्से भी हो जाता है। बड़िया सिफत हैं अल्लाह पाक दिया। किताब तौहीद इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बाब बन के लोगों को सुनाया। लोगों मैं भी चाहता कि मेरा खात्मा भी तौहीद ते हो, जिमें मेरी किताब किताब तौहीद ते खत्म हो रही है, मेरा खात्मा भी किताब तौहीद उत्ते होवे। क्योंकि नबी करीम अलैहि सलाम ने फरमाया मन काल ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्नत, जड़ा बंदा मरण दे वक्त अल्लाह की तौहीद की गवाही देना जावे ला इलाहा इल्लल्लाह, वो बंदा जन्नत दाखिल हो जाएगा। तौहीद की बड़िया बरकत, और आखिर ते जाके सुबहान का जिक्र किया कि मैं भी आखिर ते जाके सुबहान का जिक्र कर रहा। जिस मजलिस में उठन तो पहले पहले कोई बंदा पढ़ लवे सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैका, जे कोई ओदे विच गलती हो गई ते अल्लाह एक कफारा बना देवेगा, एक दुआ बरकत वाली ओदे गुनाहां नूं मिटा देगा। इतनी अजीम शान किताब जिक्र किया है अरफा और खत्म किया है आला जाते, ताकि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी इस किताब को अल्लाह के सामने पेश करना है ते हुज्जत बना दिया है। किताब तौहीद के आखिर जाके जड़ा आखिरी बाब बनया है उसके विच जिक्र के किया है। लोगो इंसान जो भी अमल करता है पावे वो बोले पावे लिखे जो भी करे कयामत वाले दिन को तो लिया जाएगा, वजन होगा किवें होगा सानू भी पता किवें होने। अल्लाह करने वाला भाई अल्लाह की जात जिवें करे दुनिया के मसायल होर ने आखिर के मसायल होर ने, तो फरमाया कयामत वाले दिन वजन होंगे। फरमाया मेरी किताब जो मेरी भी एक मिजान बना देती है। लोगों ने अपने आमाल इबादत के मुतल्लक, इलम के मुतल्लक, गुफ्तगू के मुतल्लक, कारोबार के मुतल्लक जो भी है मेरी किताब एक वजन कर दी है कि तेरा अमल कुरान
हदीस के मुताबिक है कि नहीं जरा सोचा कर, ये मैंने एक निजाम बना दी। सही अल बुखारी लवन सफू लमा खुता इला बे माए साहबी, ये सही बुखारी इतनी अजीम शान किताब है, अगर इन सोने में पानी के ना लिखो तो फिर कोई गल बन जाती है। कुरान भी लिखो हदीस भी हो वल फर्क बैन खुदा वल अमा हो वल सब तो बैन फता वल तभी लोगो हदायत गुमराही विच कुरान हदीस फर्क करने वाली किताब है। जवान ते अनपढ़ दे विच किताब फर्क कर दी है कि कौन बंदा हदायत ते जा रहा है कौन बंदा गुमराह हो रहा है। ये बड़ी अजीम शान किताब फरमाया एक निजाम मैंने बना दी थी लोगों के सामने। तो फरमाया आखिर जाके باب قول الله ونضع القسط ليوم القيامة قیامت والے دن اے اللہ پاک دا قول ہے اسی ترازو قائم کران گے انصاف والے انصاف دی وجہ تو کہ رب انصاف کر رہا ہے جویں اودی شان دے رہا ہے ليوم القيامة فی یوم القيامة فرمایا دی کئی وجہ نے قیامت دا انصاف دا ترازو قائم فلا تظلم نفس شیا کسے بندے تے بندی تے کہ ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کیتا جائے گا وائن کان مسکال حبت من خردل اگر رائی دے دانے دے برابر رائی ویکھی جے ماشاءاللہ اشتہ دے بھی اگر رائی دا دانا ہوندا بریک بریک جا اگر اینا بھی کسے دا کوئی نیکی یا کوئی برائی ہوے گی असी वो भी ले आवांगे साढ़े ने कोई मुश्किल नहीं होगा। वकफा बिना हासबीन असी कले कले बंदे का हिसाब लेना से आप ही काफी हैं। अभी तराजू कह करते किवें जिवें अल्लाह पाक की शान दे लाएगा होगा तां भी कोई समझ आती है हदीस च कि अल्लाह इन करके कर देवेगा। आपने फरमाया जिस हदीस को बयान कर दें हजरत बरा बिन आदम रजी अल्लाह ताला अन्हो कि अल्लाह के नबी एक कबर से बैठे हुए ते आप बयान कर लगे कि जब इंसान मुसलमान आदमी मुनकर नकीर के फरिश्ते का सही जवाब दे के फारग हो जाता है वह भी चले जाते हैं नेक आदमी ने कोल एक शकल खूब रख दिया आदमी आ जाता है खासा नो बजे जिदा चेहरा बड़ा हसीनो जमील होगा खासा नुस्से आवे कपड़े ओदे बड़े नूरानी होंगे तइये बुरीये ओदे को खुशबू बड़ी महक रही होगी ऐसा बंदा है। आ गया किगा ओ बंदे आप इसे मेरे ओ मिल लगी ओ खुश हो जा आ दिन या सुरों का तेन खुशियां ही खुशियां दे बेगा खुश हो जा कहना मन अंता तुम सच्चियां गल्ला सुना रहे हैं चेहरा तेरा नूरानी खूब शकल कपड़े तेरे नूरानी तू कौन है कहेगा आना आमालों का सादे मैं तेरा नेक अमल हूं तू नमाजी से तेरा ईमान सही सी तू ज़कात देता से नेक अमल करता से रब ने मैनू तेरे नेक अमल की शक्ल बना दिता है ऐ भी तरीका होगा बदल कर अल्लाह इंसान दे अमलों की शक्ल बना दे और बड़ा मुबारक इंसान जरा मुनाफिक इंसान है जो मुनकर नकीर फरिश्ते फारग हो के चले जाते हैं ओदे कोल भी एक आदमी आता है जिदा चेहरा नहाया कभी उल वजे चेहरा बड़ा कभी ते गंदा कभी उससे आवे कपड़े बड़े मैले ते काले ते बदबूदार ਮੁੰਤੇ ਨੂੰ ਰੀਏ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਬੜੀਆਂ ਗੰਦੀਆਂ ਮੂੰਹਾਂ ਪਈਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਆ ਕਿਆ ਕਹੇਗਾ ਉਹ ਬੰਦਿਆ ਅੱਜ ਉਹਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਤੈਨੂੰ ਯਸੂ ਹੋਊਗਾ ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਵਿੱਚ ਡਾਲ ਦੇਵੇਗਾ ਉਹ ਕਹੇਗਾ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਕਹੇਗਾ ਅਨ ਅਮਲੋ ਕਲ ਖਬੀਸ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਗੰਦਾ ਹੋਊਂਗਾ तेरा गंदा अमल इंसान के अमल में शक्ल दी जाएगी जे कोई चंगे अमल करता तो सोनी शक्ल आएगी अल्लाह
तेरी बारगाह में दुआ है सानू भी नेक लोगों के नाल मुलाकात कर दिशो अल्लाह सानू भी नेक की तौफीक दे अबा निफाक तो कुफर तो बुरे अमलों तो अल्लाह सानू सब नू महफूज फरमा एवें वजन किते जा रहे आंदली जी क्लोज करो क्लोज कर रहे हैं माशाल्लाह एक होर आदमी है ओदा भी नेकी वाला अमल होवेगा थोड़ा जहा ओदियां बुराइयां जिथों तक नजर जा रही है 99 ओदे दफ्तर होणगे ओ एक ही दोज़ख जाण वास्ते बड़ा बुराइयां ही बुराइयां ते जिहदियां हो नहीं 99 ओ दफ्तर दूर दूर तक बंदे ने बात बंदे आ तू अमल कीते ने जी मैं भी कीते मेरियां बुराइयां मेरे लिखने वाले फरिश्ते ਉਹਨਾਂ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਜ਼ੁਲਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਜੀ ਜੋ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਉਹ ਇਹ ਲਿਖ ਸਹੀ ਫਰਮਾ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਤੇਰੀ ਨੇਕੀ ਹੈ ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਅਸਾਂ ਵਖਾਣੀ ਅਸੀਂ ਜ਼ਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਿਸੇ ਨੇਕੀ ਨੂੰ ਹਰ ਇੱਕ ਨੇਕੀ ਦੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਏਗੀ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਚਿੱਠੀ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਪਰਚੀ ਆ ਜਾਏਗੀ ਕਹੇਗਾ ਯਾਰ ਇਹ ਨੇਕੀ ਉਹ 99 ਦਫ਼ਤਰ ਮੇਰੀਆਂ ਬੁਰਾਈਆਂ ਦੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲੰਘ ਗਈ ਕਰ ਗਈ ਆ ਇੱਕ ਪਰਚੀ ਕੀ ਕਰੇਗੀ ਅੱਲਾ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਤੇ ਨਾ ਕਰਦਾ ਤੂੰ ਆ ਜਾ ਤੇਰੇ ਨੇਕੀਆਂ ਦਾ ਬੁਰਾਈਆਂ ਦਾ ਮਜ਼ੂਰ ਨਾ ਆਇਆ ਇੱਕ ਪਾਸੇ 99 ਦਫ਼ਤਰ ਲਿਖੇ ਉਹਦੀਆਂ ਬੁਰਾਈਆਂ ਦੇ ਆਦਰ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਇੱਕ ਪਲੜ ਵਿੱਚ ਦੂਜੇ ਪਲੜ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਇਹ ਇੱਕ ਪਰਚੀ ਰੱਖ ਦੇਣਗੇ ਜਦੋਂ ਪਰਚੀ ਰੱਖਣਗੇ ਇਹ ਥੱਲੇ ਤੇ 99 ਦਫ਼ਤਰੋਂ ਉਤਾਂ ਚੜ੍ਹਦਾ ਹੌਲੇ ਹੋਣਾ ਹੈ ਬੰਦਾ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਇੰਨਾ ਵਜ਼ਨ ਅਸ਼ਹਦੁ ਅੱਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲਲਾ ਵਅਸ਼ਹਦੁ ਅਨ ਮੁਹੰਮਦਨ ਅਬਦੁਹੁ ਵਰਸੂਲੁਹ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਭਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਸੱਤੇ ਆਸਮਾਨ ਸੱਤੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਇਕੱਠੇ ਕਰ ਲਈਏ ਨਾ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲਾਹ ਰੱਖ ਦਈਏ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲਾਹ ਦਾ ਕਲਮਾ ਭਾਰੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਅਸਮਾਨ ਜ਼ਮੀਨ ਚ ਸਭ ਪਤਾ ਚੜ ਜਾਂਦਾ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸ਼ਾਇਦ ਭਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹ ਹੀ ਸੱਤੇ ਅਸਮਾਨ ਗੋਲ ਗੋਲ ਕਰਕੇ ਲਪੇਟ ਦਈਏ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਵੀ ਨਾਲੇ ਹੋਣ ਉੱਤੇ ਰੱਖ ਦਈਏ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲਾਹ ਸਾਰੇ ਅਸਮਾਨ ਰੇਜ਼ਾ ਰੇਜ਼ਾ ਹੋ ਕੇ ਫਟ ਜਾਂਦੇ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਹਿਰ ਆ ਸਕਦੀ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲਾਹ ਬੜਾ ਹੀ ਸ਼ਾਨ ਵਜ਼ੀਫਾ ਤੋ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਸ਼ਕਲ ਹੋਵੇਗੀ ਇੱਕ ਸ਼ਕਲ ਹੋਰ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਵਜ਼ਨ ਹੋਣ ਲੱਗੇ ਤਰਾਜ਼ੂ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਤੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਾਤ ਵ ਸਈਆਤ ਇੱਕ ਪਲਣ ਵਿੱਚ ਬੁਰਾਈਆਂ ਇੱਕ ਪਲਣ ਵਿੱਚ ਨੇਕੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਫਮਨ ਰਾਜਾ ਅਲਾ ਜ਼ਨਾਤ ਮਿਸਕਾਲ ਜ਼ਰਰਤ ਦਖਲ ਅਲ ਜੰਨਾ ਜਿਹਦੀਆਂ ਨੇਕੀਆਂ ਇੱਕ ਜ਼ਰਰੇ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਵੱਧ ਹੋ ਗਈਆਂ ਇੱਕ ਜ਼ਰਰੇ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਇੱਕ ਜ਼ਰਰੇ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਬੰਦਾ ਜੰਨਤ ਦੇ ਦਾਖਲ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਨੇਕੀਆਂ ਬੁਰਾਈਆਂ ਤੇ ਜੇ ਬੰਦੇ ਦੀਆਂ ਬੁਰਾਈਆਂ ਉਹ ਇੱਕ ਦਰਜਾ ਇੱਕ ਜ਼ਰਰੇ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਗਾਲਬ ਆ ਗਈਆਂ ਨੇਕੀਆਂ ਨਹੀਂ ਆਈਆਂ ਬੁਰਾਈਆਂ ਇੱਕ ਜ਼ਰਰੇ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਗਾਲਬ ਆਈਆਂ ਦਾਖਲ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਜੰਨਵੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਇਨਸਾਨ ਵਨਾਦੀ ਨਾਲ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਜ਼ਿਆਦੇ ਜ਼ਿਆਦੇ ਹੋਰ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਸਾਡੇ ਬੋਲ ਚਾਲ ਚ ਅੱਛਾ ਅਖਲਾਕ ਜਦੋਂ ਆ ਜਾਏ ਨਾ ਸਭ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਜ਼ਨੀ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਨੇਕੀਆਂ ਵਿੱਚ ਅੱਛਾ ਅਖਲਾਕ ਮਾਂ ਨਾਲ ਬੋਲ ਚਾਲ ਚੰਗੀ ਬਾਪ ਨਾਲ ਬੋਲਚਾਲ ਚੰਗੀ ਭਾਈਆਂ ਨਾਲ ਚੰਗੀ ਪੈਰਾਂ ਜੀ ਗਾਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕੱਢਦਾ ਆਪਣੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨਾਲ ਤੀਆਂ ਨਾਲ ਬੇਟੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਚੰਗੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਅਖਲਾਕ ਬਹੁਤ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਇਹ ਅਖਲਾਕ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਸਭ ਅਮਲਾਂ ਨੂੰ ਵੱਧ ਚੱਲੇਗਾ ਆਪਣਾ ਅਖਲਾਕ ਅੱਛਾ ਕਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਦਰਸ ਬੁਖਾਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਆਪਣੇ ਅਖਲਾਕ ਆਪਣੇ ਅਮਾਲ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਪਲੜਾ ਭਾਰੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਜਾਵੇ ਇਹ ਹੈ ਨਜ਼ਰ ਮਵਾਜ਼ੀ ਨਾਲ ਕਿਸਤਾ ਲਈ ਯੋਮ ਮਿਲ ਕੇ ਆਮਤ ਫਲਾ ਤੁਲਮ ਨਫਸੁਨ ਸ਼ਾਇਆ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਵਜ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਬੰਦੇ ਦੀਆਂ ਨੇਕੀਆਂ ਆ ਨੇ ਬੁਰਾਈਆਂ ਆ ਨੇ
मन सबलत मवाजीन हो जिस बंदे दीयां नेकियां ज्यादा हो गईयां फवा फी ईशा ति राजिया खुशहाल जिंदगी विच चलदा वमन खफत मवाजीन हो जिदे वजन हल्के हो गए फ उम्मुहु हाबिया ओदा ठिकाना दोजे के शहाबिया जगह विच वमा अदरा कमाहिया मेरे नबी तेनु की पता हाबिया कितनी खतरनाक जगह है ए नार हामिया चहकती हुई अग अपने वजन पार करना चाहिए नेकियां करनी चाहिए अगे मां बुखारी राम जो बात गल की थी मैं कोई अपने शिगिरदां विचों कुछ समझा दी ये तुहाडे वास्ते वो मुनासिब ही नहीं सी कि ये भी बयान की जाए अगे जाके हदीस आ गई जिहदा दर्स आ गया हत्ता सना अहमद बिन इश्काब ए इमाम बुखारी साहब दे उस्ताद अहमद बिन इश्काब और ये सनाम ते आए लेकिन इथे ए इमाम ने अहमद बिन इश्काब قال حدثنا محمد بن فضائل اے دوجے استاد ادا استاد آ گئے اگے انو مارد ابن القعقاع اے تیجے استاد آ گئے ان ابی زرع تھا اگے تابعی آ گئے اگے ہن صحابی ہون لگے سبحان اللہ اپنے کول ہن حدیث کر ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کر دے نے قال قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी गल लगाई जो अल्लाह के नबी की बात बयान करते हुए अल्लाह उसके चेहरे पर तरोताजा रखता है अबू रजी अल्लाह ताला 5384 हदीसा 74 सब बयान की बड़ा दर्जा है मतलब क्या बता रहे अल्लाह के नबी की खिदमत बड़ी की थी और बयान करने के काल नबी सल्लल्लाहु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बयान की थी कलिमा ताने हबीबा ताने ओ दो कलमे ने बड़े प्यारे दो गल्ला ने दो जुमले ने बड़े प्यारे हैं इला रहमान रहमान अल्लाह पाक की मोहब्बत मुकद्दम हो चाहिए जो आप बयान कर रहे हैं कलिमा ताने हबीबा ताने ओ दो गल्ला ने बड़िया प्यारिया प्यारिया इला रहमान अल्लाह रहमान नू खफीफताने अल लिसाने जबान तो पढ़ लगोगे ते बड़े हल्के हल्के ते हौले हौले होंगे कोई दीन मुश्किल नहीं है सारा दीन ही आसान है उस आसान दीन च प्यारे प्यारे करे मात एवं तिलकते जबान तो निकल जाते इलमे तजवीद के कहदे मुताबिक भी कोई भारी लफ्ज इन एवं एक दो ने तो कुछ भी नहीं हल्के सकीला दान है फिर भी दान है जदों के आमत आयो बंदिया तेरा वजन वेले ना कलमिया ना ते बड़े भारी हो जान असल चीज ते भारी होना कि कम है इना कले मारता कले मार तू अल्लाह बस कोई जिसम से दे देगा जिमें अल्लाह चाहेगा इन्हों का वजन कर देगा अब बिजली खर्च हो रही है तो तराजू मीटर से होना कि नहीं होना पर अपना बोते मिल पा रहे जिन्ना होना वो तो होना ही होना भाई तराजू लगे हो सूई का ऐसा तराजू मीटर से लग्या कि नहीं लग्या वजन हो रहा है इन्होंने घर वाले ने कितनी गैस इस्तेमाल की थी कई चोरी तो डरते डरते बड़ा कुछ कर जाते ये मीजान है दुनिया उत्ते लेकिन आखिर का मीजान ओरी समझ ही हुई गल ने जो मैं पिछले बयान की ये वजन इन्हों का होगा क्या मतलब इन्हों कले मारता जो इंसान जबान तो निकालता है बोलता है अच्छी गल करेगा यह बदली होगा जो कोई गाल करता तो ये प्यारे प्यारे कले मार सकेला ताने फिर मीजाने ये बड़े भारी हो जाएंगे पता नहीं किन्ने को भारी होंगे सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब वो कह लगे दरख्त ते चढ़ता चढ़ गए उन्हां दीआं पिंडलियां ना बड़ियां हौलियां हौलियां सन पिंडियां कमजोर कमजोर सियापी दीआं की नां सी अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला ओ सियापा पे कहते असल लग कि छोटियां छोटियां पिंडलियां ने वेखो भाई अल्लाह दे नबी वी ताड़दा कि मेरे सियापी नूं वेख के ते हसते आ फरमा लगे
ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਉੱਤੇ ਤੇ ਹੌਲੀਆਂ ਹੌਲੀਆਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਇਸ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪਿੰਡਲੀਆਂ ਉਹ ਪਹਾੜ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਵਜ਼ਨੀ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਇਹ ਵੀ ਨੇਕੀ ਦੀ ਇੱਕ ਅਮਲ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਬੰਦਿਆਂ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕਈ ਉਹ ਵੀ ਬੰਦੇ ਹੋਣਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਮੱਛਰ ਦੇ ਪਰ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ। ਦੂਜਾ ਇਹ ਵੀ ਸੁਭਾਨ ਇਹ ਹੈ ਪਿਆਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ, ਜੋ ਆਦਮੀ ਪੜ੍ਹੇਗਾ ਉਹਦਾ ਵਜ਼ਨ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਇਹਨਾਂ ਕਲਿਮਾਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਭਾਰੀ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਹ ਕਲਿਮਾਤ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤਸਵੀਰ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈ ਆਸਮਾਨ ਇਹ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਸਭ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਸੱਤੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਵੀ ਇਹੀ ਕਲਿਮਾਤ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਮਖਲੂਕ ਵਾਸਰੀ ਉਹ ਵੀ ਇਹੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਬੜਾ ਤਹਮਲ ਵਾਲਾ ਤੇ ਬੜਾ ਬਖਸ਼ਣ ਵਾਲਾ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਪੜ੍ਹ ਲਈਏ ਨਾ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਜਿੰਨਾ ਆਸਮਾਨ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਖਲਾਏ ਨਾ, ਸਾਰਾ ਹੀ ਪੁਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਲਿਖੀਆਂ। ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਬਿਆਨ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਰੱਬ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਬੜੀ ਸ਼ੈਅ ਹੈ। ਸੈਯਦਨਾ ਨੂਹ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਇਹ ਬਾਤ ਆਖੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਅਮਲ ਦੱਸ ਰਹਾ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਾਬੇ ਅਮਦੀ ਪੜਿਆ ਕਰੋ। ਇਹ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰਿਜ਼ਕ ਮਿਲਦਾ, ਬੜੇ ਬਾਬਰਕਤ ਕਰੇਗਾ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਾਬੇ ਹਮਦੀ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਜ਼ੀਮ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਜ਼ੀਮ ਬਾਬੇ ਹਮਦੀ ਪੜ੍ਹੇ, ਨਾ ਦੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਨਵੀਨਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਕੋੜ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਲੱਗੇਗੀ ਅਤੇ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਫਰਜ਼ ਹੋਵੇਗਾ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਜ਼ੀਮ ਕਦੋਂ ਪੜ੍ਹੇ? ਸੁਬਹ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਿੰਨ ਦਫ਼ਾ ਪੜ੍ਹੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਜ਼ੀਮ ਬਾਬੇ। ਉਹ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਸੀ ਵਡੇਰਾ, ਉਹਨੇ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲੋਂ ਦਰਸ ਸੁਣਿਆ ਇਹਨਾਂ ਕਲਿਮਾਤ ਦਾ, ਇਹ ਕਲਿਮਾਤ ਹਲਕੇ ਹਲਕੇ ਨੇ, ਕਿਆਮਤ ਨਾਲ ਬੜੇ ਬਦਰੀ ਹੋਣਗੇ। ਉਹ ਬਾਬਾ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਇਹੋ ਆਵਾਜ਼ ਕਰਦਾ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਾਬੇ ਹਮਦੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਰੋ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਜ਼ੀਮ, ਇਹ ਕਲਿਮਾਤ ਹਲਕੇ ਨੇ ਜ਼ਬਾਨ ਤੋਂ, ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਬੜੇ ਭਾਰੀ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਪੜ੍ਹੇ ਘਰ ਜਾਏ ਤਾਂ, ਸੜਕ 'ਤੇ ਆਵੇ ਤਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਮਜਲਿਸ ਹੋਵੇ ਤਾਂ, ਬਾਬੇ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਹੀ ਸੀ। ਆਖਰ ਬਾਬਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਹਸਪਤਾਲ ਚੜਿਆ ਗਿਆ, ਜਦੋਂ ਹਸਪਤਾਲ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਵੀ ਇਹੀ ਕਲਮੇ ਪੜ੍ਹੇ। ਡਾਕਟਰ ਆਇਆ ਉਹਦਾ ਇਲਾਜ ਵੇਖਣ, ਉਹ ਸੀ ਗੈਰ ਮੁਸਲਿਮ ਈਸਾਈ। ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੈ ਕੌਣ? ਬਾਬਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀਏ ਕਰੀਮ ਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ, ਦੋ ਕਲਮੇ ਨੇ ਬੜੇ ਹਲਕੇ ਹਲਕੇ, ਰੱਬ ਨੂੰ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ, ਕਿ ਅਮਲ ਵਾਲਾ ਵਜ਼ਨ ਹੋਵੇਗਾ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਾਬੇ ਅਮਦੀ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਜ਼ੀਮ। ਉਹ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਡਾਕਟਰ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਬਾਬੇ ਦੀ ਰੂਹ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ ਪਈ ਅਤੇ ਜ਼ਬਾਨ ਤੋਂ ਕਲਿਮਾਤ ਅਦਾ ਕਰਦਾ, ਇਸ ਵਕਤ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦੀ ਤਾਕਤ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਬਾਬਾ ਬਈ, ਬਾਬੇ ਦੀ ਰੂਹ ਪਰਵਾਸ ਕਰ ਗਈ। ਉਹ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਡਾਕਟਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਇਹ ਦੀਨ ਸੱਚਾ, ਉਹ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਇੰਨੀ ਬਰਕਤ ਵਾਲੇ ਕਲਮਾ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਔਰ ਆਪ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤੌਫੀਕ ਦੇਵੇ, ਜੋ ਸੁਣਿਆ ਸੁਣਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਅਮਲ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਨਾਇਤ ਫਰਮਾਏ। ਔਰ ਇਹ ਬੁਖਾਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਬੜੇ ਹੋਰ ਵੀ ਮਸਾਇਲ ਸਨ,
अल्लाह ताला भाई कबूल मंजूर फरमाए। वाह।